हाय फ्रेंड्स, मैं मनीष। तो आज के इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं ऑडी Q7 के बारे में। तो बेसिकली ऑडी Q7 में सबसे ज़्यादा मोस्टली ये प्रॉब्लम आती है एयर सस्पेंशन में। वो आती है इसमें लीकेज की, यानी कि किसी जगह से इसका जो एयर सस्पेंशन में जो एयर होता है, जो कंप्रेसर जो एयर जनरेट करता है, वो एयर कहीं ना कहीं से लीकेज हो जाती है। तो उसकी वजह से जो कार है, जब भी आप कार को कहीं पार्किंग करते हैं तो रात भर में वो कार डाउन हो जाती है, यानी कि इसका सस्पेंशन जो होता है फुली एक तरीके से लोअर कंडीशन में आ जाता है। तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, इस कार में जो सस्पेंशन की प्रॉब्लम होती है उनको सॉल्व करना होता है। किस जगह से वो एयर सस्पेंशन की जो एयर है वो लीकेज हो रही है, शॉक एब्जॉर्बर से, एयर कंप्रेसर से, या बाल्वे ब्लॉक से, या फिर किसी फ्यूज रिले की कोई प्रॉब्लम तो नहीं रहती, कोई कंप्रेसर नहीं ऑन होता, इस तरीके की कुछ प्रॉब्लम आती है। तो आज के इस वीडियो में जो प्रोसीजर है वो सेम रहता है ऑडी, BMW, मर्सिडीज या पोर्श, जो भी कार होती है जिनमें एयर सस्पेंशन होता है, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। और ये जो कार है ये है ऑडी Q7, और इस कार में मैं आपको बता रहा हूँ किस तरीके से जो प्रॉब्लम है वो है, एक सस्पेंशन है परफेक्टली वर्क नहीं कर रहा है, यानी कि वो एक तरीके से बिल्कुल डाउन हो चुकी है कार। तो इस प्रॉब्लम को अभी हम सॉर्ट आउट करने वाले हैं। तो अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। तो ये कार है ऑडी Q7 3.0 TDI डीजल इंजन, और आज के इस वीडियो हम करने वाले हैं इस कार का एयर सस्पेंशन प्रॉब्लम फिक्स। तो जैसा कि अभी आप देख सकते हैं फ्रंट साइड से इस कार का जो सस्पेंशन है बिल्कुल एक तरीके से डाउन हो चुका है, यानी कि यहाँ पर जो टायर की जो कंडीशन थी बिल्कुल एक तरीके से फेंडर के अंदर जा चुका है। अब ये कार हम इसको अभी एक तरीके से ये रेस करेंगे अभी में से, और इसमें जो भी प्रॉब्लम है वो देखेंगे क्या प्रॉब्लम है इस कार की सस्पेंशन में। तो बेसिकली इस कार में जो सस्पेंशन आता है वो नॉर्मल सस्पेंशन नहीं होता, इसमें एयर सस्पेंशन होता है। तो एयर सस्पेंशन सबसे ज़्यादा बेसिकली प्रॉब्लम आती है ऑडी Q7 के अंदर, वो आती है इसके वाल्व बॉडी के अंदर। ओके, तो अभी हम इसके जो सोलेनॉइड वाल्व बॉडी है उसको चेक करेंगे और कार को डायग्नोस करके चेक करेंगे क्या फॉल्ट कोड है इस कार के अंदर। तो करते हैं इस कार की प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट। अभी मैं आपको चेक करा देता हूँ कैसे क्या प्रॉब्लम है इस कार के अंदर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस कार का ये सामने किलोमीटर शो कर रहा है, जो कि अभी चली हुई है 72,354 किलोमीटर। तो करते हैं एक बार इस कार को स्टार्ट और देखते हैं इसमें कोई एयर सस्पेंशन का माल फंक्शन लाइट वगैरह ऑन तो नहीं है। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों लाइट अभी इस समय इसमें ब्लिंक कर रहे हैं, ओके, फ्लैश कर रहे हैं, और ये कार सर्विस पर भी है और इसका साथ ही साथ TPMS लाइट है वो भी ऑन है। तो करते हैं इसको चेक कैसी क्या प्रॉब्लम है इस कार के अंदर। तो अभी हम करने वाले हैं इस कार को डायग्नोस, यानी कि स्कैन। तो जैसा कि आप देख सकते हैं सामने ये दोनों लाइट इसकी एयर सस्पेंशन की ब्लिंक कर रही हैं, और अभी मैंने कार का जो इग्निशन है वो ऑन किया हुआ है। तो यहाँ पर मैं अभी इस कार में टूल यूज करने वाला हूँ, ये VCDS, और उसको ऑटो स्कैन करके अभी हम चेक करेंगे कैसे क्या प्रॉब्लम है इस कार के अंदर। तो लेवल कंट्रोल मॉड्यूल में आप देख सकते हैं ये फॉल्ट कोड है अभी। तो फॉल्ट कोड क्या है इसको चेक करते हैं। तो जो फॉल्ट कोड है ये आप देख सकते हैं इस तरीके से है, वाल्वे कंट्रोल वाल्वे फॉर लेवल कंट्रोल सिस्टम मैकेनिकल फेलियर, यानी कि इंटरनल मैकेनिकल फेलियर है। इसको हमें रिप्लेस करना होगा इस पार्ट को। बाकी के जो फॉल्ट कोड हैं ये सभी कुछ एक दूसरे से जनरेट किए हुए हैं, लोअर लिमिट एक्सीडेंट, क्योंकि ये जो कार है एक लिमिट से नीचे जाकर बैठ चुकी है, बिल्कुल नीचे लोअर लिमिट हो चुकी है इस कार की बैठने के लिए, यानी कि बिल्कुल डाउन कंडीशन में आ चुकी है। तो अभी हम इस DTC को क्लियर करते हैं और देखते हैं ये DTC जाता है या नहीं। तो नो फॉल्ट कोड हो चुका है, डन, गो बैक, फिर से चेक करेंगे। तो ये देखिए लीक इन सिस्टम डिटेक्ट, यानी कि सिस्टम जो है अभी इसमें डिटेक्ट कर रहा है कहीं ना कहीं से अभी इसका जो एयर सस्पेंशन है वो लीकेज है। तो एक बार यहाँ से लाइट चेक करते हैं। तो वार्निंग लाइट अभी भी ऑन है, तो एक बार मैं कार को स्टार्ट कर देता हूँ। तो कार स्टार्ट हो चुकी है और वार्निंग लाइट अभी भी ऑन है। तो दोबारा से एक बार देखते हैं वाल्वे कंट्रोल बॉडी तो कहीं इसकी ख़राब नहीं हो गई है, तो उसको अभी हम दोबारा से क्लियर DTC करके चेक करेंगे। अगर वाल्वे कंट्रोल मॉड्यूल में प्रॉब्लम होगी तो वो फॉल्ट कोड दोबारा से आ जाएगा। तो लीक इन सिस्टम डिटेक्ट, ओके, तो जो सिस्टम है वो अभी कहीं ना कहीं से लीकेज है, वो हमें चेक करना होगा किस जगह से लीकेज है। तो सबसे पहले अभी हम इसमें लीकेज टेस्ट करेंगे किस जगह से लीकेज है। और यहाँ पर अभी मैं कार को ना डायनेमिक मोड और कंफर्ट, ऑटो, ऑफ रोड, लिफ्ट, तो अभी मैं इसको लिफ्ट करके चेक करता हूँ एक बार। तो अभी हम कार को यहाँ से रेस कर रहे हैं, ओके, और ये इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी जो लाइट है वो ब्लिंक कर रही है और कार रेस हो रही है। और यहाँ पर अभी हम इसमें चेक करेंगे कैसी भी कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहाँ पर। तो अभी जो फॉल्ट कोड है लेवल कंट्रोल में वो मैं आपको चेक करा देता हूँ। जो फॉल्ट कोड है वो कुछ इस तरीके से है, अभी मैं इसको क्लियर कर देता हूँ एक बार।
तो दोबारा से चेक करेंगे क्या फॉल्ट कोड है। ये देखिए ये आया है इसमें फॉल्ट कोड, फंक्शन डीएक्टिवेशन वाल्व ड्यूटी सर्किल अपर लिमिटेड एक्सीडेंट एंड लीक इन सिस्टम डिटेक्ट। तो ये 2 फॉल्ट कोड इसके अंदर स्टोर्ड हैं। हमें क्या करना है, इन फॉल्ट कोड को हम क्लियर कर देते हैं और व्हीकल को रेज होने देते हैं और देखते हैं ये कार परफेक्टली अभी एयर सस्पेंशन का वर्क करता है या नहीं। ओके, और उसके बाद हम दिखाएंगे आपको क्या क्या फॉल्ट कोड इसमें भी जनरेट रह गए हैं और उसके बाद फिर हम खोलेंगे उसी पार्ट को जिस पार्ट में ये प्रॉब्लम आ रही है और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर अभी भी कंटिन्यू लाइट फ्लैश कर रही हैं दोनों एयर सस्पेंशन की। ओके, और जो इस जगह पर है वो भी अभी कार पूरी तरीके से अभी हमने डिस्को डायनेमिक मोड पे ऑटो ऑफ रोड सब तरीके से लेके देख लिया, लेकिन वो सिस्टम वर्क नहीं कर रहा है। इसका यहाँ पर शो कर रहा है बट वो नहीं कर रहा वर्क, क्योंकि ये दोनों लाइट इसमें ब्लिंक कर रही हैं। ये एरो भी अभी यहाँ पर शो कर रहा है कार रेज हो रही है, लेकिन वो नहीं हो रही है। ओके, और जो फॉल्ट कोड है वो इस तरीके से, इसमें एक फॉल्ट कोड अभी बचा हुआ है। मैंने जब इसको 4-5 बार क्लियर किया तो उसके बाद हमें ये फॉल्ट कोड इसके अंदर स्टोर्ड है, ये डिलीट नहीं हो रहा है किसी भी तरीके से। तो अभी हम क्या करेंगे, लीक इन सिस्टम डिटेक्ट। तो ये है लीक इन सिस्टम डिटेक्ट का फॉल्ट। तो इसके लिए अभी हमें क्या करना होता है, सबसे पहले हम इसके चारों शॉक एब्जॉर्बर होते हैं जो कि आगे की साइड और पीछे की साइड लगे होते हैं। उसके बाद में यहाँ पर होता है इसके ड्राइवर सीट, यानी कि जिस सीट पे मैं बैठा हुआ हूँ उस सीट के जस्ट नीचे की साइड, इस डोर के नीचे यहाँ पर एक कंट्रोल मॉड्यूल होता है, यानी कि एक इसका एयर सस्पेंशन का कंप्रेसर होता है और साथ ही साथ उसमें होती है एक वाल्व बॉडी। सबसे ज़्यादा जो Q7 में प्रॉब्लम आती है वो आती है इसके वाल्व बॉडी के अंदर। तो अभी हम उस पार्ट को खोल करके इसकी लीकेज टेस्ट करेंगे, कहीं वो पार्ट मैकेनिकली फेलियर तो नहीं हो गया है। ओके, तो करते हैं आगे की वीडियो स्टार्ट। और अभी मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये देखिए ये सारा एरिया जो है ऑटो, कम्फर्ट, ऑफ रोड, लिफ्ट, ये ब्लैंक हो गया, लेकिन डायनेमिक जो है अभी भी एक तरीके से शो कर रहा है। लेकिन अभी मैं इसको ऑटो पे सिलेक्ट करूँगा, कंफर्ट पे शो करूँगा। ये देखिए मैं इसको यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ लेकिन ये सिलेक्ट नहीं हो रहा है। ऑटो पे करता हूँ नहीं होगा, लेकिन जैसे ही मैं इसको डायनेमिक पे करूँगा ये डायनेमिक पे ही सिलेक्टेड है ओनली। ओके, तो ये इस तरीके से प्रॉब्लम है। और अभी हम क्या करेंगे, जैसे कि अब ये देखिए यहाँ पर जो रेज का शैम्बल था एरो का वो हट चुका है और यहाँ पर जो व्हीकल साइन आ रहा था वो भी जा चुका है। तो अभी हम यहाँ से दोबारा से इसको क्लियर DTC जैसे ही करते हैं, ये देखिए फॉल्ट कोड एक ही स्टोर्ड है इसमें और ये अपर फंक्शन डीएक्टिवेशन वाल्व ड्यूटी सर्किल अपर लिमिट एक्सीडेंट। तो ये इस तरीके से फॉल्ट इसके अंदर आ चुका है। प्रॉब्लम मैंने अभी यहाँ से फॉल्ट कोड को डिलीट कर दिया, लेकिन जो फॉल्ट कोड है वो अभी लीक इन सिस्टम अभी भी डिटेक्ट कर रहा है इसमें और डीएक्टिवेशन वाल्व ड्यूटी सर्किल। तो अभी हम इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे। तो अभी हमने कार को लगाया हुआ है इस पिट के ऊपर और अभी हम खोलने वाले हैं इस कार का नीचे से जो प्रोटेक्ट कवर है उसको। तो जो प्रोटेक्ट कवर है वो इस जगह पर फिक्स होता है। बेसिकली ये है इस कार का प्रोटेक्ट कवर और इस जगह पर फिटिंग होती है इसमें वाल्व बॉडी और यहाँ पर है इसका एयर सस्पेंशन कंप्रेसर। तो अभी हम इन सारी चीज़ों को चेक करेंगे। ओके, तो सबसे पहले अभी हम खोलेंगे इस कार के इस प्रोटेक्ट कवर को और अभी मैं कार को स्कैन करके आपको चेक कराता हूँ किस जगह से क्या प्रॉब्लम। तो सबसे ज़्यादा बेसिकली ये Q7 में प्रॉब्लम आती है, वो आती है इस जगह पर। ओके, तो अभी हम चेक करेंगे। तो यहाँ पर अभी हमने इसका जो ABS का ये एयर कंट्रोल मॉड्यूल था, यानी कि इसकी ये वाल्व बॉडी है, इसको अभी हमने खोला हुआ है और ये है इसका एयर सस्पेंशन कंप्रेसर। तो और ये है इसकी वाल्व बॉडी जो कि जो प्रेशर कंट्रोल रेगुलेटर वाल्व आप इसे बोल सकते हैं, क्योंकि ये मेंशन करता है फ्रंट राइट, फ्रंट लेफ्ट और रियर राइट, रियर लेफ्ट में प्रेशर किस तरीके से इसको मेजरमेंट करता है। ये उस चीज़ का काम करता है, कितने टायर में कितना क्या प्रेशर देना है उस चीज़ को रेगुलेट करता है। और ये है इसका एयर कंप्रेसर। तो अभी आप देख सकते हैं बिल्कुल एक तरीके से नया डल के आया हुआ है कहीं भी। ओके, उसके बाद ही ये कार हमारे पास आई है इस फोल्ड के लिए। तो अभी हम खोल रहे हैं इस पूरे पार्ट को, क्योंकि हो सकता है कि ये इस लाइट की वजह से ही किसी टेक्नीशियन ने इस पार्ट को रिप्लेस किया हो। तो अभी हम इस चीज़ को पूरा खोल करके अच्छे से डायग्नोस करेंगे, चेक करेंगे। तो इस पार्ट की जो लोकेशन है वो मैं आपको बता चुका हूँ। ड्राइवर सीट के नीचे की साइड आपको ये प्रोटेक्ट कवर होता है, इस प्रोटेक्ट कवर को खोलना होता है। उसके बाद ही आप इस पार्ट को खोल सकते हैं। 3 वोल्टों से 1 वोल्ट इस जगह पर होता है, दूसरा वोल्ट इस जगह और तीसरा वोल्ट इस जगह। ओके, और ये जगह फिटिंग होता है यहाँ पर और इसके ऊपर ये जा रहे हैं इसके एयर सस्पेंशन के कुछ पाइप। तो अभी हमें पूरा इसमें लीक सिस्टम डिटेक्ट जो फॉल्ट कोड है उसको स्कैन करना है और इसके चेक करेंगे हम इसके लीकेज को, कहाँ से क्या लीकेज है इस पार्ट के अंदर या कहीं भी पूरी कार के अंदर किस जगह से लीकेज है। तो करते हैं इसके लीकेज टेस्ट। तो अभी हम इस कार में इमरजेंसी एयर फिलिंग कर रहे हैं, जैसा कि यहाँ पर हमने कनेक्ट किया हुआ है इसमें स्कैनर, यानी कि डायग्नोसिस स्कैनर। और ये देखिए जो पहले इसका जो गैप था कितना कम था और अभी ये धीरे धीरे कार जो है ऊपर की साइड रेज हो रही है। ओके, और साथ ही साथ
अभी मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से हम इसमें इमरजेंसी एयर फिलिंग कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो इसका कंप्रेसर का सॉकेट था, इस सॉकेट पर हमने ये 2 वायर लगाए हुए हैं और ये सीधे कनेक्टेड है इस बैटरी से। और इस तरीके से हम इसमें जो है ये इमरजेंसी एयर इसमें फ्लिप कर रहे हैं, जिससे कि हमें एक लीकेज का एक आइडिया लग जाए बेहतर, जिससे कि किस साइड से वो लीकेज है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसमें पूरा कंप्लीट इसमें एयर कंप्रेस करके इसको छोड़ेंगे सम लीकेज टेस्ट के लिए। और देखेंगे किस साइड से कार सबसे पहले नीचे लोअर होती है, यानी नीचे की साइड बैठती है, पीछे से या आगे से या लेफ्ट से या राइट से। उस तरीके से हम चेक करेंगे कहाँ से कौन सा सॉक एब्जॉर्बर या कौन सा वाला पाइप इसका लीकेज है। और साथ ही साथ हमने इसमें रिप्लेस किया हुआ है इसका कंप्लीट इंजन असेंबली। ओके, तो अभी हम इसमें कंप्लीट एयर फिलिंग कर रहे हैं। तो अभी मैंने इस कार को काफ़ी समथिंग एक से 1.5 घंटे के लिए मैंने इसको कंप्रेसर चालू करके रखा हुआ था, देखा था कार उठ जाए, लेकिन ये कार नहीं उठी। और अभी मैं इसमें लीकेज टेस्ट करने वाला हूँ। तो इसके सॉक एब्जॉर्बर के जो कुछ बलून वगैरह हैं, कुछ पंप हैं, वो भी लीकेज है, या कहीं ना कहीं कोई पाइप भी लीकेज है। तो उसके लिए अभी मैं इस कार को डक से हटा करके इसको एक फ्लैट जगह पर खड़ा करके चेक करूँगा कहाँ से क्या लीकेज है। तो अभी हटाते हैं इस कार को इस जगह से। अभी हम ये सर्फ के कुछ झागों से यहाँ पर जो है इसका लीकेज टेस्ट कर रहे हैं। ओके, तो ये इस तरीके से यहाँ पर हमें लीकेज टेस्ट करना होता है, कहीं से कोई पाइप लीकेज तो नहीं हो रहा है या कहीं से कोई एयर वगैरह लीकेज तो नहीं है। तो अभी हम इसको लीकेज चेक कर रहे हैं। कौन सा लीकेज है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इस समय लीकेज है। अभी ब्लू वाला जो पाइप है वो लीकेज कर रहा है, ये आप देख सकते हैं बबल बन रहे हैं उस जगह पर। ये देखिए ब्लू वाला जो पाइप है सबसे ऊपर की साइड कॉर्नर पर वो लीकेज है। तो उसको भी हम खोल करके दोबारा से अच्छे तरीके से रिपेयर करेंगे। ओके, ये लीकेज बिल्कुल बंद होनी चाहिए। अगर लीकेज रहेगा तो कार जो है नीचे डाउन होगी, तो ये लीकेज हमें बंद करनी होगी। ये देखिए बबल बन रहे हैं उस साइड, ये देखिए इस जगह बबल बन रहा है। ओके, तो इस बबल को हमें रोकना होगा। तो ये जो पाइप है इस पर आप देख सकते हैं ये रिजर्व का पाइप है, तो इस रिजर्व वाले पाइप को हम अभी लीकेज बंद करेंगे। ओके, तो खोलते हैं इस ब्लू वाले पाइप को और उसके बाद पूरा कंप्लीटली फिटिंग करने के बाद देखेंगे इस कार को स्टार्ट करके। तो यहाँ पर अभी हमने इस एयर कंप्रेसर के पार्ट को, यानी कि इसकी वाल्व बॉडी को हमने रिप्लेस कर दिया। तो ये थी इसकी ओल्ड वाल्व बॉडी जो कि हमने रिप्लेस की है, और ये है इसकी न्यू वाल्व बॉडी। और अभी हम इस कंप्रेसर में फिटिंग करके करेंगे इस कार को स्टार्ट, और फिर हम दिखाएंगे क्या किस तरीके से इसकी जो हाइट है वो एडजस्ट होती है या नहीं। बेसिकली ये भी पार्ट ओरिजिनल है और ये भी ओरिजिनल है, ये भी कॉन्टिनेंटल है, ये भी कॉन्टिनेंटल है, लेकिन ये आफ्टर मार्केट कॉन्टिनेंटल है और ये ओई सप्लाई कॉन्टिनेंटल है। तो इसलिए इसमें थोड़ा पार्ट नंबर वगैरह सब कुछ मेंशन करके दिया है, और इसमें ओनली कॉन्टिनेंटल और कॉन्टिनेंटल पार्ट नंबर। तो फाइनली फ्रेंड्स, अभी कार पूरी कंप्लीट हो चुकी है। इस जगह पर इसका जो पार्ट था उसको हमने रिप्लेस कर दिया है और अभी हमने सभी वायरिंग के सॉकेट लगा दिए। तो अभी मैं आपको कार को स्टार्ट करके चेक कराने वाला हूँ, कैसी भी कोई चेक लाइट वगैरह या कोई वार्निंग लैंप वगैरह नहीं। तो इसकी बेसिकली हमें एक कोडिंग करनी होती है, वो कोडिंग भी हमने कर दी है, यानी कि जो प्रोग्रामिंग होती है। तो मैं करता हूँ कार को स्टार्ट। तो यहाँ पर ये 2 इंडिकेट शो कर रहे थे वो ऑफ हो चुके हैं, जो कि पहले आ रहे थे। और अभी बेसिकली इसका जो स्टीयरिंग एंगल है, यानी कि इसके स्टीयरिंग व्हील का जो एंगल है वो इस समय थोड़ा आउट है। तो अभी मैं उसको कैलिब्रेट करूँगा कार को ड्राइव करके, और उसका कुछ कैलिब्रेशन होता है, स्कैनिंग से किया जाता है, जो कि अभी हम करेंगे। और अभी मैं आपको इसका कुछ जो फोल कोड वगैरह है वो मैं चेक करा देता हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं लेवल कंट्रोल मॉड्यूल में सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर जो फोल कोड है वो ABS कंट्रोल मॉड्यूल में है, चेक DTC मेमोरी, यानी कि मेरे को ABS कंट्रोल मॉड्यूल में इसमें चेक DTC करना है। बाकी का अदर कोई फोल कोड नहीं है इसके लेवल कंट्रोल मॉड्यूल में, और ना ही कोई कैसी भी कोई वार्निंग लाइट है यहाँ पर। ओके, और जो यहाँ पर Audi MMI में भी जो सिलेक्शन है वो भी एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है, लेकिन डायनेमिक अभी इस समय ब्लैंक है। वो जब भी वर्क करेगा जब मेरा जो लेवल कंट्रोल मॉड्यूल में जो ABS का फोल कोड जो शो कर रहा है, यानी कि मेरे को चेक DTC करना है ABS में। तो एक बार मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ, ABS। तो यहाँ पर जो फोल्ड कोड होगा वो होगा स्टीयरिंग एंगल सेंसर का, क्योंकि अभी हमने इसका स्टीयरिंग एंगल सेंसर प्रॉपर नहीं मिलाया है। उसको हम करेंगे कैलिब्रेट। तो जैसे ही हम उसको कैलिब्रेट करेंगे वो फोल्ड कोड भी चला जाएगा। तो अभी मैं आपको टायर की सिचुएशन थी, यानी कि ये पहले जो कार थी ये पहले काफ़ी नीचे बैठी हुई थी आगे से, इसको चेक करा देता हूँ। तो तो पहले जो पोजीशन थी
बिल्कुल एकदम टायर जो था एकदम फेंडर के अंदर था। और अभी की जो कंडीशन है ये आप देख सकते हैं किस तरीके से है। एक बार मैं थोड़ा वाइड एंगल में आपको चेक कराता हूँ। तो अब आप देख सकते हैं पहले जो प्रॉब्लम थी इसमें, ये टायर जो था फेंडर के अंदर था, या ये समझ लीजिए फेंडर बिल्कुल नीचे था इसके टायर की नीचे की साइड में। तो अब जो कंडीशन एकदम ओके है, अब कैसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस कार में जो प्रॉब्लम थी वो हमने आपको वीडियो में कम्प्लीटली दिखाई हुई है। तो ये कार थी Q7 और अभी हमने इसमें किया है प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट, यानी कि इसके एयर सस्पेंशन की प्रॉब्लम को सॉल्व किया है जो उसमें प्रॉब्लम थी। तो बेसिकली उसमें हमने चेंज किया है इसका कंट्रोल वाल्व बॉडी, यानी कि देखिए ये अभी मैंने आपको लेफ्ट साइड से शो कराया। तो इसमें जो प्रॉब्लम थी वो थी वाल्व बॉडी की, वो हमने इसमें रिप्लेस की है। देखिए अभी पीछे की साइड से बिल्कुल एकदम उठी हुई है कार और आगे की साइड से भी। ओके, तो अभी हम कार को वॉश कराएंगे और इसकी एक मैं आपको छोटी सी टेस्ट ड्राइव भी लेके चेक कराऊंगा। तो ये कार थी Audi Q7 V6 TDI इंजन, और साथ ही साथ हमने इसमें रिप्लेस भी किया है इसका कंप्लीट कार का पूरा एक इंजन असेंबली। ये भी हमने इसमें साथ ही साथ इसमें पूरा कंप्लीट इंजन असेंबली हमने इसमें रिप्लेस किया हुआ है। ओके, तो जो प्रॉब्लम थी तो वो इस तरीके से सॉल्व हो चुकी है। आगे पीछे आप चारों साइड में देख सकते हैं बिल्कुल ओके है, कैसी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप हार्ड ये देखिए, मैं आपको लगा करके दिखाता हूँ, काफ़ी स्पेस इसमें आ चुका है और ना ही कोई वार्निंग लाइट है इसमें ABS उसकी एयर सस्पेंशन की, यानी कि पहले जो यहाँ पर एयर सस्पेंशन की लाइटें थी वो ब्लिंक कर रही थी, वो ऑफ हो चुकी हैं। अब कैसी भी कोई लाइट नहीं है। जो ट्रैक्शन लाइट है और TPMS लाइट है मैं इसको अभी ऑफ कर दूंगा, लेकिन TPMS के लिए स्पेशल मैं इसके ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा कि आप किस तरीके से रीसेट कर सकते हैं। तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, तो जो फॉल्ट कोड है वो कुछ इस तरीके से थे, तो उनको मैं क्लियर करूँगा, लेकिन बिल्कुल मैं आपको एक वीडियो में आगे दिखाऊंगा किस तरीके से हम इस फॉल्ट कोड को बिल्कुल क्लियर करेंगे, यानी कि लेवल कंट्रोल मॉड्यूल वगैरह या ABS वगैरह किसी में कोई फॉल्ट कोड नहीं रहेगा। ओके, तो मेनली जो वीडियो था वो मैंने आपको शो किया था इसके लेवल कंट्रोल मॉड्यूल के लिए, यानी कि इसके एयर सस्पेंशन के लिए। जो स्टार्टिंग में प्रॉब्लम थी वो आपने देखी थी किस तरीके से प्रॉब्लम थी इस कार के अंदर। तो ओनली लेवल कंट्रोल मॉड्यूल में एक फॉल्ट कोड है, उसके लिए हम इस कार को, इसका जो ABS का कंट्रोल मॉड्यूल है उसका जो स्टीयरिंग एंगल है उसको कैलिब्रेट करेंगे और इस प्रॉब्लम को भी सॉल्व करेंगे। तो अभी रात का समय हो चुका है, आप देख सकते हैं रात हो रही है। तो सुबह मॉर्निंग में करेंगे इस कार की प्रॉब्लम को बिल्कुल सॉल्व। और इस जगह पर आप चेक कर सकते हैं इसकी कुछ ये फ्यूज बॉक्स वगैरह की लोकेशन है, जो कि मैं आपको यहाँ पर शो कर देता हूँ वीडियो में। और ये है इसका एयर सस्पेंशन का कंट्रोल मॉड्यूल, यानी कि इसका ECM। बेसिकली इसको हम ECM मैं बोलता हूँ, मतलब इसका ये कंट्रोल मॉड्यूल है। तो इस कार में जो कंट्रोल मॉड्यूल हैं काफ़ी होते हैं। ECM जिस तरीके से होता है इसी तरीके से ट्रांसमिशन कंट्रोल मॉड्यूल होता है TCM। तो ये एयर सस्पेंशन का कंट्रोल मॉड्यूल है जो कि 2 सर्किट से लगा हुआ है। ओके, और इस जगह पर ये इसके कुछ फ्यूज वगैरह हैं। तो यहाँ पर जो फ्यूज वगैरह हैं ये मैं आपको बता देता हूँ, 1 2 3। तो ये तीसरे नंबर का फ्यूज है, ये एयर सस्पेंशन का फ्यूज है। और कुछ फ्यूज इसके आगे की साइड में होते हैं, इंजन कंपार्टमेंट में होते हैं, ड्राइवर साइड में होते हैं, पैसेंजर साइड में होते हैं। ओके, तो ये सभी चीज़ें आपको चेक करनी होती है, डायग्नोस करनी होती है अच्छी तरीके से, कैसी भी अब कोई प्रॉब्लम नहीं है कहीं भी। तो हाइट एकदम परफेक्ट है, कोई वार्निंग लाइट भी नहीं है इसमें। तो फाइनली फ्रेंड्स अभी हमने कार को पूरा कंप्लीट कर दिया है। तो अभी मैंने इसको नॉर्मल मोड पे रखा हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो एयर सस्पेंशन एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है। ओके, टायर को उठा हुआ है आगे की साइड से, पीछे की साइड से, और ये है इसका आगे की साइड से कंडीशन। तो बिल्कुल ओके है, सस्पेंशन में कैसी भी कोई प्रॉब्लम नहीं। तो अभी हमने कार पूरी कंप्लीट कर दिया। तो अभी हम करेंगे इस कार को वॉश, और अभी साथ ही साथ अभी हम इसमें नीचे कंप्लीट करने वाले हैं इसका प्रोटेक्ट कवर, यानी कि इसका इंजन सील गार्ड, जो कि हमने खोला हुआ था इस जगह से। ये देखिए अभी पूरा खुला हुआ था, और इस जगह पर हमने जो पार्ट नया डाला है वो मैंने आपको वीडियो के फिटिंग के बारे में बता दिया है। इस पार्ट को हमने रिप्लेस किया था, क्योंकि बेसिकली मैंने इसके पुराने पार्ट पे मैंने कार को चेक किया था, तो वो पार्ट सक्सेसफुल नहीं हो रहा था, उसमें बार बार लीकेज का फॉल्ट आ रहा था। तो लीकेज का फॉल्ट जो जब बन रहा था वो बन रहा था इसके पुराने ओल्ड वाल्व बॉडी की वजह से। ओके, तो हमने इसके जो वाल्व ब्लॉक था उसको चेंज कर दिया है, और अभी हम इसको पूरा कम्प्लीटली फिटिंग कर देते हैं इसके इंजन सीट गार्ड को, और लेते हैं इस कार की छोटी सी टेस्ट है। तो इस जगह पर था इसका वाल्व ब्लॉक, जो कि इस जगह हमने फिटिंग कर दिया है, और पाइप वगैरह की सारी चीज़ें लीकेज हमने चेक कर ली है। अब कार में कैसी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, और जो इसकी हाइट थी वो रेज भी हो रही है और लोअर भी हो रही है, ऑटोमेटिकली सारे फंक्शन वर्क कर रहे हैं, कैसी भी कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वीडियो बने रही है, करते हैं इसकी बाकी की फिटिंग, और एक बार चेक करेंगे हम आपको। और साथ ही साथ मैं आपको बता चुका हूँ इसमें हमने इंजन भी पूरा कंप्लीट रिप्लेसमेंट किया था। ये पूरा हमने इसका जो ब्लॉक था इसको रिप्लेस किया था, कंप्लीट असेंबली, यानी कि इंजन असेंबली विथ स्टार्टर मोटर। ये सामने आप देख सकते हैं इसकी स्टार्टर मोटर है। ओके, ये पूरा ब्लॉक असेंबली हमने इसमें रिप्लेस किया था। तो इसका भी वीडियो मैं आपको जल्दी
अपलोड करूँगा इसके इंजन को रिप्लेस करने के बारे में, किस किस तरीके से आप इसका इंजन भी रिप्लेस कर सकते हैं। तो फाइनली फ्रेंड्स कार पूरी कंप्लीट हो चुकी है और हमने कार को वॉश कर दिया है। तो यहाँ पर अभी मैं आपको इसकी लेफ्ट साइड की फ्रंट जो हाइट है वो दिखा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं जो इसका सस्पेंशन है एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है और समथिंग आधे घंटे से ये कार खड़ी हुई है। और पीछे रियर साइड का भी आप सस्पेंशन देख सकते हैं, बिल्कुल ओके है, कैसे भी कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है कार के अंदर। ओके, और अभी मैं आपको इसकी राइट साइड की पोजीशन दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप इसमें राइट साइड पर देख सकते हैं, राइट साइड का भी जो फ्रंट सस्पेंशन एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है, कैसी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल ओके है। और आपको पीछे की साइड दिखाता हूँ, तो पीछे की साइड से ही बिल्कुल ओके है। तो जो सस्पेंशन की मेन प्रॉब्लम थी वो बिल्कुल सॉल्व हो चुकी है, अब कैसी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अभी आपको इसका पीछे का जो ऑटोमेटिकली जो मान लीजिए आप कभी भी पीछे लगेज रखते हैं या कोई भी सामान रखते हैं, तो उसके लिए जब भी आपको कार को नीचे करना होता है तो वो किस तरीके से करते हैं वो मैं आपको चेक करा देता हूँ। तो अभी मैं आपको चेक कराता हूँ किस तरीके से काम करता है। तो अभी मैं सबसे पहले आपको यहाँ पर इसकी हाइट चेक करा देता हूँ। तो जो हाइट है ये आप देख सकते हैं, मेरा हाथ इसमें पूरी तरीके से जा रहा है। ओके, और अभी अब अगर इस कार को नीचे करेंगे तो इस जगह पर यहाँ पर ये बटन दिया हुआ है, इस बटन को हम नीचे की साइड करेंगे तो कार नीचे हो जाएगी, अगर ऊपर की साइड प्रेस करेंगे तो ऊपर हो जाएगी। तो अभी मैं इसको नीचे की साइड प्रेस कर देता हूँ और देखिए ये लाइट जो है ब्लिंक करने लगी है और कार नीचे की तरफ आएगी। ये देखिए कार नीचे आ रही है धीरे धीरे। तो जो सस्पेंशन है इसका ऑटोमेटिकली परफेक्टली वर्क कर रहा है, आप देख सकते हैं नीचे की तरफ बैठ रही है कार। ये देखिए ये इसका जो है ये इस समय लोडिंग मोड एक्टिवेट हो चुका है, यानी अगर आपको कार के अंदर कोई भी सामान वगैरह रखना है या कोई भी मान लीजिए आपको कार के अंदर बैठने में भी कोई प्रॉब्लम होती है पीछे की साइड से, तो उसके लिए ये सारा एक फीचर्स दिया होता है। यानी कि अब आप यहाँ पर आराम से अपनी हाइट के हिसाब से आप यहाँ पर सामान रख सकते हैं। जैसे ही आप सामान रख देते हैं तो आप इस बटन को दोबारा से प्रेस कर देंगे, इस तरीके से आप कार ऑटोमेटिकली ऊपर उठ जाएगी। अब आप देख सकते हैं कार ऊपर उठ रही है। ये देखिए इस तरीके से जो कार है ये ऊपर उठ रही है। ठीक है, तो ऑटोमेटिकली जो इसका रियर सस्पेंशन है वो परफेक्टली वर्क कर रहा है। तो अभी कर देते हैं इसकी डिग्गी को बंद। तो इस जगह से हम इसके बूट को बंद कर देते हैं। तो इस तरीके से इसका जो ऑटोमेटिक सस्पेंशन था पीछे की साइड से वो मैंने आपको चेक करा दिया। अभी मैं आपको आगे की साइड से चेक करा देता हूँ। तो करता हूँ कार को स्टार्ट। तो आप इस जगह से भी इस कार को स्टार्ट कर सकते हैं और स्टार्ट इंजन का ऑप्शन इस जगह से भी है, इस जगह से भी आप कार को स्टार्ट कर सकते हैं। तो करता हूँ कार को स्टार्ट। तो कार के अंदर जो सबसे पहले यहाँ पर जो दोनों लाइटें थी ये ऑफ हो चुकी हैं, जो फोल्ड कोड थे सारे वो फोल्ड कोड जा चुके हैं। इसका जो स्टीयरिंग एंगल था वो भी मैंने रीसेट कर दिया है, इसका जो TPMS था वो भी मैंने रीसेट कर दिया है। और अभी मैं आपको इसका सस्पेंशन चेक कराता हूँ। तो उसके लिए हमें सिलेक्ट करना होता है कार, और यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी मैंने इसको जो सस्पेंशन का जो मोड है वो मैंने सेलेक्ट किया हुआ है इसको ऑटो। और यहाँ पर है डायनेमिक। अगर मैं इसको डायनेमिक पे कर दूंगा तो ये नीचे आ जाएगी 2 पॉइंट पे, क्योंकि अभी जो कार है वो 3 पॉइंट पे है। कंफर्ट पे कर देंगे तो 3 पॉइंट पे रहेगी, ऑफ रोड पे कर देंगे तो 4 पॉइंट पे, अगर हम लिफ्ट कर देंगे तो 5 पॉइंट पे। तो अगर मैं आपको इसको ऑफ रोड करके या लिफ्ट करके दिखाता हूँ एक बार। ये देखिए कार ऊपर उठ रही है, ये देखिए यहाँ पर साइन आ चुका है। कार को आगे लेके चेक कराता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 4 पॉइंट हो चुके हैं। तो अभी कार जो है लिफ्ट मोड में जा रही है, यानी कि आप कार को फुल ऊपर उठा सकते हैं। जितना इसका सस्पेंशन की मेन मतलब एक तरीके से लिमिट, जितनी इसकी लिमिट है पूरी लिमिट एक्सीडेट हो जाती है। ओके, 5 पॉइंट होने वाले हैं, 4 पॉइंट कंप्लीटली फिलअप हो चुकी है। और जैसे ये 5 पॉइंट हो जाएंगे तो आप यहाँ इसके इंस्ट्रूमेंटर क्लस्टर पे भी चेक कर सकते हैं सामने, और इसके ऑडी MMI डिस्प्ले पे भी चेक कर सकते हैं। और जो इसका कंप्रेसर है वो इस समय ऑन है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। आपको आवाज आ रही होगी नीचे की साइड से। और ये देखिए आप कार की हाइट चेक कर सकते हैं इस समय, आगे से कितनी हाइट है इस समय, बिल्कुल लिफ्ट हो चुका है। तो एक बार मैं थंबनेल के लिए एक पिक ले लेता हूँ उसमें। ओके, तो आप देख सकते हैं कार बिल्कुल एक तरीके से लिफ्ट हो चुकी है।
और मैंने इस कार को टेस्ट ड्राइव भी ले लिया है, समथिंग 20 किलोमीटर। तो जिस टाइम पे मैंने रिपेयर किया था उस टाइम पे आप किलोमीटर देख सकते हैं, और अभी का जो किलोमीटर है वो आप देख सकते हैं। मैंने लगभग 20 किलोमीटर इस कार को चला के ड्राइव भी कर लिया, हर तरीके से एकदम परफेक्टली ड्राइव हो रही है। तो यहाँ पर ये लिफ्ट हो चुकी है। ओके, अब मैं आपको इसको ऑफ रोड करके दिखाता हूँ। ऑफ रोडिंग अगर आपको करनी होती है उस टाइम पे, कंफर्ट पे अगर आप करेंगे तो 3 पॉइंट पे सिलेक्ट हो जाता है। अगर आप इसे ऑटो पे करते हैं तो ये गाड़ी के अंदर एक वेट सेंसर होती है, इसमें चारों पहियों पर वेट सेंसर लगे हुए हैं और लेवल सेंसर है। वो डिटेक्ट करते हैं कि गाड़ी की जो सिचुएशन है इस टाइम पे, कितना गड्ढा है या किस साइड से ज़्यादा झुकी हुई है, उसी हिसाब से ये ऑटोमेटिकली उस चीज़ को डिटेक्ट करके कार के एयर सस्पेंशन को कन्वर्ट करता है, किस टाइम पे कौन सा व्हील कितना या आगे या पीछे, रियर या फ्रंट वाला व्हील कितना ऊपर करना है, कितना नीचे करना है। ओके, तो ऑटोमेटिक पे सबसे ज़्यादा बेस्ट है। और डायनेमिक जब के लिए होता है जब आप गाड़ी को ओवर स्पीड से, यानी कि आप 100 की स्पीड से आप जब भी गाड़ी को ऊपर ड्राइव कर रहे हैं तब उसके लिए। लेकिन अगर आप इसको ऑटो पे रखेंगे तो वो ऑटोमेटिकली डायनेमिक पे आ जाएगा। इस तरीके से ये होता है इसका। तरीके से हमने किया था इस कार में इसका एयर सस्पेंशन रिपेयर। तो उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आएगा। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और साथ साथ आप हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं मनीष कार टेक्नोलॉजी नाम से। तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए मनीष कार टेक्नोलॉजी।